रहे गाइस पुलिस जीप है, इसको हमने कन्वर्ट कर दिया है बदमाशी थार के लिए। चला रहे भाई साहब, क्या चल रही है बाइक की ड्रिफ्ट देखना आप। ये देखो भाई, अबे कुछ रहती गाइस। आज मैं ड्रिफ्ट मार रहा हूँ, जब तक आप सब्सक्राइब कर लो। ये देखो भाई भाई गेम के लिंक चाहिए कमेंट करना भाई। देख रहा एकदम बढ़िया गया ना, कोई सी भी कार चला सकते हो आप। ये देखो ड्रिफ्ट भाई, अरे रियल कार वाली नहीं पड़ती इसकी बढ़िया। तो ये देखो भाई, ये देखो भाई एलसीसी में घूमे जा रही भाई, एलसीसी में ही क्या बताऊँ मैं आपको। थोड़ी सी रेस मारो उसमें तो चलती रहती है ये। अब भाई लंबे टिप्स मारूंगा, देखो ये भाई पूरी घूम गई। देखो भाई तो भाई रियल में होना तो भाई टायर फाड़ दूँ एक दिन में। ये देखो उस कार के आगे खड़ी हो गई जाकर पूरे गाड़ी के नीचे। तो यार भाई गाड़ी बढ़िया होनी चाहिए भाई। चलो चलते हम, चल भाई सीधा चलते हैं अभी तो। हाँ ऐसे चलते भाई सीधा ही। बस आ रही, बस खेल दूँगा बस में ऊपर चढ़ा दूँगा। चलो भाई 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 बस यहाँ का पैर टूट जाता है बेचारा। पर्यावरण को नुकसान पहुँचाता मेरी कार को। वापस से भाई इधर चलते हैं, इस पेड़ को घुमाएंगे इस बार। एकदम पूरा पेड़ हो गया एकदम। गाड़ी देखते कैसे घूमती है भाई, मुझे लग रहा है मुझे लग ही रहा था ये पड़ेगी, क्योंकि स्पीड भाई ज़्यादा हो गई थी गाड़ी संभल नहीं पाई। मुझे लगा ही था एक जेड ब्लैक तो हमने शीशे करा रखे भाई इस गाड़ी के। जेड ब्लैक पुलिस की गाड़ी को भाई साहब जेड ब्लैक शीशे पूरी बदमाशी। ये देखो भाई बस चढ़ी गई भाई। अरे टायर मस्त है वाले, ये चढ़ जाती है। मैं तो भाई कुछ नहीं चढ़ा भाई, कुछ नहीं चढ़े। गैराज में लिया था भाई, रिपेयरिंग करवा लेते निकाल थोड़ी सी, पेमेंट ज़्यादा हो गई ना इसलिए। ये देख लो भाई आगे का बोनट थोड़ा स्क्रैप हो गया इसका, रिपेयरिंग करवा लिया भाई। पैसे मांगने तो हमने मना कर दी भाई, नहीं भाई हम नहीं ले लेंगे इससे, नहीं करवानी। उससे चढ़ा दो भाई, ये चढ़ा दो। अरे यार ये गिर गई, हमें टायर तो नहीं छोड़नी चाहिए। पलट गई लोग, मोटी टायर कर दो ना तो पलट जल्दी भाई ये, इसके ऊपर तो नहीं चले यार। वहाँ से सीधा उधर जाते हैं ट्रेन के स्टेशन पे, रुकती और से गाड़ी चलाता है और तो ऑफरोडिंग करते हैं गाइस। ये बढ़िया बना रखा है गेम में भाई। गाइस आपको भी ये गेम खेलना है ना तो कमेंट में लिंक दे दिए, जाकर खेलो। सही है भाई, कोई कैसे सीन लगता है यहाँ पे। ये देखो बस भी जाएगा अपने आप खड़ी रहेगी, एकदम रियलिस्टिक लगता है भाई, बहुत बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक लगता है। क्या बताऊँ आपको, वहाँ चलते ही क्या बना रखा है सुरंग सी भाई। टनल है यार, हाँ अगर खत्म हो गई टनल तो अच्छे की है। अरे फिर बनाया किस लिए। चलो गाइस बाय गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप बाय। अगली वीडियो आएगी कल, सब्सक्राइब कर लेना गाइस चैनल को।